क्या करें अच्छा तो फिर मैं कैसे यूज़ करूँगा फ़ोन It provides hundreds of different services across various domains. It has virtual machines, devices, even as a blockchain service. It has a lot of other things. So if you are a new user, you will get a PDF for 12 months. So I hope everyone has created it on your account. Also, it provides various infrastructure as service, platform as service, and software as service applications to streamline your workflows and so that you can manage and deploy your applications easily. So now, what is infrastructure as code? So there are like multiple ways to create resources or create infrastructure on AWS or say any cloud provider. So one way is that you just go to AWS if you want to create a VM. So on AWS the VM is called an EC2 instance. So if you go to AWS you can create EC2 instance manually. You can provide all the configuration and all that. So that process usually takes a lot of time if you are creating many different resources at a time. So in infrastructure as code, what we do is like we simplify these steps by just mentioning all the resources and the respective configurations in a single code file so that you just have to write declarative code. Like you just say that these are the resources I want, these are the configurations I want, and the infrastructure as code tools do the rest of the things for you, like creating the infrastructure and everything. So it makes things pretty easy and streamlined. So Terraform is a very popular infrastructure as code tool. So there are others also like Ansible and stuff, but we are looking at Terraform here. So it was created by HashiCorp in 2014. HashiCorp is a multinational company. It supports almost all the major cloud providers like AWS, Azure, GCP, etc. It provides state management, cloud-based runs, easy integration into CI/CD pipelines. We'll look into these things during the demo. Any questions so far? Okay, so we'll continue. Yeah, so Terraform has a number of different components. So first we have providers. So what are providers? Let's say that I want to create my resources on AWS. So I'll use the AWS provider, which is basically a package that interacts with the AWS API so that whenever you just provide your configuration and run the Terraform commands, it will interact with the API and then all your resources are created and all the details are like synchronized with AWS. So you don't have to manually interact with the API. Terraform providers does this all for you. Next we have resources. So resources are the actual services that you are going to create. So like let's say you want to create an EC2 instance, so that is a resource. If you want to create a database, that is another resource. So you just have to mention different resources in your file, in a configuration file. Variables, just like in any other programming language, we have variables in Terraform also. So when we look at the code, you'll get to know better what is variables. Outputs are, like let's say that I create an EC2 instance, which is basically a VM. So it will have an IP address, right? And I'll require that IP address so that I can access that virtual machine and do stuff, right? So
So let's say that after I create my EC2 instance through Terraform, I need to access my IP address which was assigned to it. So I can output it using by mentioning the like what data I have to output. So let's say I want to output the EC2 instance IP address, then I can specify that in my configuration file. State. Whenever you create an infrastructure in Terraform, what it will do is it will store all the details of the current state of your infrastructure in a state file, which is managed by Terraform itself. And so whenever you make changes to the configuration, any changes, so what it will do is it will compare that those changes with the existing state that is stored in the state file, and only the difference, like only the changes between them, only the differences between them, that will be applied in your next iteration. So if I already have an infrastructure set up using Terraform and I make some changes to it, so I don't have to like create the entire infrastructure again and again. It will only like, it will be an incremental update kind of thing. A backend, so there are mainly two types of backends. One is the local backend and one is the remote backend. Local is the default backend for Terraform. It basically means that whatever commands you are running, whatever state you have, it will all be stored on your local device. So if you are running Terraform from your laptop, then the state will be managed on your laptop itself, and also all the Terraform commands will be run on your laptop. In remote backend, you can use cloud-based solutions, like Terraform has its own Terraform cloud. So if you specify that and you have to log in using the Terraform cloud credentials, so it will offload all these tasks and the state management to the cloud service that they have, so that you can work in a team, right? So if you want a centralized state management solution, then Terraform cloud is the best solution for that. Yeah, so this is a normal workflow for Terraform. So first you have to write configuration files in HCL. HCL is basically HashiCorp configuration language. So it is similar to your other programming languages, but it is only for writing configurations for Terraform. So after you write the configuration files, so you have to run this command called Terraform init. It will initialize your current directory as a Terraform directory. So it will create some additional files in that directory, which Terraform will recognize as Terraform files. So it will know that all your infrastructure configurations are residing in that directory. And this is an essential step. Then we have Terraform plan. So let's say that I have written a configuration for whatever resources that I want. Now, when I run Terraform plan, it will give me a basic outline of what all resources are going to be created, with what configuration they are going to be created. If I'm changing any existing infrastructure, then what changes are going to be there. All that stuff, it will just show me. It won't apply those changes, it will just give me a preview of those changes. And when you run Terraform apply, then ultimately those changes are applied to the to your cloud provider, and that infrastructure will be created. So we'll get to this later. Yeah. Okay. So I've already uploaded the demo code on this GitHub URL. So if you can just clone this URL, then now we can get started quickly. I hope everyone knows how to use Git and GitHub. If anyone has any doubts, you can ask me or Kunal. Just अगर कोई AWS अकाउंट बनाने में किसी को इश्यू आ रहा है तो अभी बस देख लो, विल शेयर द कोड एंड द रिकॉर्डिंग लेटर सो यू कैन डाइवर्ट.
अभी अगर जिसके पास AWS वगैरह सब सेटअप है तो फिर वो हैंड ऑन कर सकता है। ऑफिस के लिए हुआ नहीं था उसका डैशबोर्ड जो मेंशन की कितना ट्रैफिक कर रही किसी को कुछ डाउट है अभी तक? कोई डाउट, कोई इशू, एनीथिंग? Thank you.
सो आई होप सबका सेटअप हो गया है. अगर किसी को कुछ भी इशू आ रहा है तो नाउ राइट नाउ यू कैन जस्ट ऑब्जर्व. बाद में रिकॉर्डिंग वगैरह शेयर होगी तो यू कैन ट्राई दिस आउट लेटर. अगर अपने कोड क्लोन कर लिया ना, अगर VS कोड वगैरह में खोल लो और सबका हो गया ना, आई कंटिन्यू. Thank you.
सो मैंने टेराफॉर्म प्रोवाइडर्स की बात की थी. सो जैसे मैंने बोला था कि हम AWS यूज़ कर रहे हैं तो फिर हम AWS प्रोवाइडर यूज़ करेंगे. सो यहाँ पे provider.tf नाम की एक फाइल है जिसमें हम स्पेसिफाई कर रहे हैं कि हम कौन सा प्रोवाइडर यूज़ कर रहे हैं. सो यहाँ पे रिक्वायर्ड प्रोवाइडर्स में हम AWS लिखा है हमने. एंड सोर्स बेसिकली उसका एक टेराफॉर्म की एक रजिस्ट्री होती है ऑनलाइन जहाँ पे सारे प्रोवाइडर्स अवेलेबल होते हैं. सो ये बेसिकली जो HashiCorp/AWS जो है वो उसका एक आइडेंटिफायर है कि अगर टेराफॉर्म रजिस्ट्री पे इस आइडेंटिफायर पे जाओगे तो फिर आपको AWS का प्रोवाइडर मिल जाएगा और नीचे उसका वर्जन दिया हुआ है. तो ये कोड जब आप लिखते हो तो फिर ये बेसिकली उस वो प्रोवाइडर डाउनलोड कर लेता है रजिस्ट्री से ताकि आप यूज़ कर सको उसको. और नीचे हमने प्रोवाइडर AWS सेटअप कर रखा है. हाँ ओके, इधर एक चेंज आएगा. उससे पहले AWS पे जाओ सब जिसका भी AWS. एंड इधर सर्विसेज में IAM करके एक होगा, यू कैन सर्च इट अगर नहीं मिल रहा तो. सबने ओपन कर लिया है IAM. क्या जिसको भी कंप्लीट साइन अप आ रहा है इट्स मेनली बिकॉज कि तुमने डेबिट या क्रेडिट कार्ड नहीं लगाया. तो इफ़ यू हैव अ कार्ड तो फिर अभी कर लो, हो सकता है तो. अगर नहीं होता है तो फिर यू कैन जस्ट ऑब्जर्व राइट नाउ. बाकी जिसको AWS चल रहा है यू हैव टू ओपन दिस IAM डैशबोर्ड. कैन आई हैव अ शो ऑफ हैंड्स कि किसका ये चल रहा है. हर एक की सेपरेटली बनानी पड़ेगी क्या? नहीं नहीं बस जस्ट मेक अ कमिट ऑन द रेपो और नो रेपो से ले लेंगे. पर रेपो पब्लिक है तो इसका बाद में चेंज कर देंगे. सो वी आर गिविंग यू AWS की कीज सो यू कैन ट्राई इट आउट राइट नाउ. वो इसमें रेपो में डाल दो इफ पॉसिबल. अब यो की इधर पब्लिक तो बैंकरप्ट हो गया तो वाला बात. हाँ जस्ट पुल द लेटेस्ट कोड उसमें की इधर सो यू कैन देन कैरी ऑन विदाउट एक्चुअली हैविंग AWS को. उसके बाद AWS डैशबोर्ड थोड़ी चाहिए. हम तरफ हम तो चल जाएंगे उसके लिए भी देख नहीं पाएंगे. हाँ दैट्स फाइन ओपन लिखा है चल तो जाएगा ना तरफ हम चल जाएगा बस फिर ऑफिस. Okay, so once you clone this, just let me know. Your keys are disabled. Obviously.
अपडेटेड कोड पुल कर लिया सबने। कोई बचा अभी तक? हो गया सबका? ठीक है। हाँ, सो बेसिकली जो प्रोवाइडर AWS वाला ब्लॉक है, इसमें हम AWS के साथ ऑथेंटिकेट करने के लिए या AWS को कॉन्फ़िगर करने के लिए जो भी नेसेसरी वेरिएबल्स है वो हम स्पेसिफाई करते हैं। सो एक्सेस की और सीक्रेट की आर काइंड ऑफ लाइक यूज़र नेम पासवर्ड, कि अगर तुम्हें AWS की API के साथ ऑथेंटिकेट करना है तो फिर ये दोनों की इसकी ज़रूरत पड़ती है। ऑल्सो रीजन भी देना पड़ता है, सो AP South 1 इज़ बेसिकली मुंबई वाला रीजन, बाकी तुम कुछ भी डाल सकते हो। सो हमने इधर प्रोवाइडर सेट कर दिया। अब main.tf में हमारा मेन कॉन्फ़िगरेशन है जो भी हम रिसोर्सेज क्रिएट कर रहे हैं। सो इस डेमो में हम दो रिसोर्सेज क्रिएट कर रहे हैं, एक EC2 इंस्टेंस है और एक डेटाबेस है Postgres का, जिसको Amazon RDS बोलते हैं। सो हम ये दो रिसोर्सेज मेनली क्रिएट करेंगे। तो इधर तुम नीचे आओगे तो फिर एक रिसोर्स AWS इंस्टेंस वाला ब्लॉक मिलेगा तुम्हें। इसमें एक वेरिएबल तुम्हें दिख रहा होगा AMI बेसिकली OS का इमेज होता है कि तुम्हें कौन सा OS यूज़ करना है। तो काफ़ी सारे ऑप्शंस होते हैं तुम्हारे पास, जैसे Ubuntu हो गया, Debian हो गया, या Amazon का खुद का Linux आता है वो भी हो गया। तो ऐसे तुम कोई भी OS का वो स्पेसिफाई कर सकते हो। ये AMI की जो वैल्यू है ये तुम्हें AWS पे जाके ही मिलेगी। अगर तुम AWS पे EC2 क्रिएट करने जाओगे तो फिर ऑप्शन आता है कि कौन सा OS तुम्हें यूज़ करना है, तो वहाँ पे तुमको ये AMI की ID मिल जाएगी। इंस्टेंस टाइप T2.micro है। ये बेसिकली लाइक छोटा सा VM है, AWS के free tier में इंक्लूडेड होता है, तो इसलिए हम इसको यूज़ कर रहे हैं। बाकी तुम नीड्स के हिसाब से कोई भी बड़ा वाला VM यूज़ कर सकते हो। की नेम
सो की नेम इज़ बेसिकली, अब जैसे EC2 इंस्टेंस को अगर हमें एक्सेस करना है तो हमें SSH की ज़रूरत होती है. सो की नेम बेसिकली एक की पेयर है जो मैंने ऑलरेडी AWS पे बना रखा है. आप अगर कोई खुद का AWS यूज़ कर रहा है तो फिर आपको भी बनाना पड़ेगा EC2 में जाके. तो की नेम बेसिकली वो की पेयर का नेम होगा जो हम इधर जो स्पेसिफाई करेंगे तो फिर उसको पता होगा कि कौन से की से उसको एक्सेस कर सकते हैं. या फिर जो तुम की नेम स्पेसिफाई करोगे बस उसी की से तुम उस VM को एक्सेस कर पाओगे. तो ये अभी मैंने एक वेरिएबल में सेट कर रखा है जो तुम इधर variables.tf में देख सकते हो कि तो वेरिएबल की नेम है. एंड terraform.tf नाम की एक फाइल होगी, आई थिंक तुम्हारे पास नहीं होगी. सो एक फाइल क्रिएट कर लो terraform.tf करके एंड इसमें ये लिख देना. इस फाइल को यूजुअली हम गेटअप पे पुश नहीं करते ताकि कोई सेंसिटिव वेरिएबल्स लीक ना हो जाए, इसलिए ये हमेशा लोकल पे रहता है. कर लिया सबने? तो वापस main.tf पे आते हैं. हाँ, सो की नेम हमने स्पेसिफाई कर दिया. अब आता है VPC सिक्योरिटी ग्रुप. सो सिक्योरिटी ग्रुप बेसिकली उसमें ये होता है कि कोई भी रिसोर्स है तुम्हारा तो फिर उसको कौन एक्सेस कर सकता है, कौन एक्सेस नहीं कर सकता, लाइक किस IP एड्रेस से एक्सेसिबल है, कौन से पोर्ट पे एक्सेसिबल है, ये सारा चीज़ें हम उसमें स्पेसिफाई करते हैं एक सिक्योरिटी ग्रुप क्रिएट करके, ताकि कोई भी ओपनली उसे एक्सेस ना कर पाए, बस हमारे तक ही एक्सेस रहे उसका. तो यहाँ पे मैंने EC2 इंस्टेंस के लिए एक अलग से सिक्योरिटी ग्रुप क्रिएट किया है जो सबसे ऊपर होगा, रिसोर्स AWS सिक्योरिटी ग्रुप वाला एक ब्लॉक होगा सबसे ऊपर. सो इसमें अभी के लिए तो मैं SSH, HTTP और HTTPS इस सब पे सारा ट्रैफिक अलाउ कर रहा हूँ. नॉर्मली हम ये नहीं करते, लाइक वी स्पेसिफाई अ फ्यू IP एड्रेसेस कि इसी IP एड्रेस से एक्सेस आना चाहिए, बाकी IP एड्रेस को एक्सेस नहीं करने देता वो. या फिर 0.0.0.0 का मतलब है कि किसी भी IP एड्रेस से एक्सेसिबल है. और इनग्रेस मतलब इनकमिंग ट्रैफिक होता है कि जो ट्रैफिक सर्वर पे आ रहा है. और ईग्रेस मतलब आउटगोइंग ट्रैफिक होता है कि जो ट्रैफिक सर्वर से जा रहा है. और किसी को कोई डाउट अब तक? इनग्रेस मतलब इनकमिंग ट्रैफिक. सो अगर मेरा सर्वर है उस पे जो ट्रैफिक बाहर से आ रहा है उस सर्वर पे तो वो इनग्रेस हुआ, और जो ट्रैफिक सर्वर से बाहर जा रहा है वो ईग्रेस हुआ, आउटगोइंग ट्रैफिक. एनी अदर डाउट? हाँ, सो 22 पोर्ट जो है वो SSH का पोर्ट होता है, और 80 जो है वो HTTP का होता है, और 443 HTTPS का होता है. सो मान लो तुम अगर कोई वेब सर्वर उस पर होस्ट करोगे तो फिर उसके लिए ये सारे पोर्ट्स खोलने पड़ते हैं. 22 से तुम एक्सेस कर पाओगे SSH, और 80 और 443 पे तुम्हारा वेब सर्वर काम करता है. तो कोई भी बाहर से ट्रैफिक आता है जब तुम्हारे वेब सर्वर पे तो फिर वो इन्हीं पोर्ट्स पे हिट करता है. तो कोई और क्वेश्चन? प्रोटोकॉल बेसिकली ये होता है कि इट इज बेसिकली सेट ऑफ रूल्स फॉर कम्युनिकेशन ओवर द नेटवर्क. नॉर्मली जो अपन कोई भी वेबसाइट ओपन करते हैं सो उसमें आपने देखा होगा कि HTTP या HTTPS से शुरू होता है, तो वो एक प्रोटोकॉल है. HTTP प्रोटोकॉल वेब पेजेस को सर्व करने के लिए यूज होता है, एंड HTTPS उसका सिक्योर वर्जन है. और जो SSH प्रोटोकॉल है वो बेसिकली उसको एक्सेस करने के लिए, सर्वर को एक्सेस कर सकते हैं उसको रिमोटली. हाँ, सो ये हमारा सिक्योरिटी ग्रुप था जो EC2 इंस्टेंस का सिक्योरिटी ग्रुप है.
इसको हमने यूज़ किया है यहाँ पर। सो इधर देखोगे तो फिर AWS सिक्योरिटी ग्रुप डॉट TF बेसिक्स EC2 सिक्योरिटी ग्रुप, ये हमारे सिक्योरिटी ग्रुप का नेम है यहाँ पे लिखा हुआ, एंड डॉट ID। तो ये जो भी रिसोर्सेज होते हैं उनमें अलग अलग एट्रीब्यूट्स होते हैं पहले से, जैसे ये जो सिक्योरिटी ग्रुप है उसमें एक ID का एट्रीब्यूट है तो वो हम यूज़ कर रहे हैं इधर। और टैग्स में बेसिकली हम इसको नेम दे रहे हैं इसी C2 इंस्टेंस को Terraform Basics, बाकी हम कुछ भी दे सकते हैं। सो नेक्स्ट रिसोर्स हमारा आता है कि जो RDS है, मतलब जो डेटाबेस सर्विस है, रिलेशनल डेटाबेस सर्विस AWS का, तो उसके लिए भी हमने एक अलग से सिक्योरिटी ग्रुप बनाया, क्योंकि हम चाहते हैं कि उस पर जो कनेक्शन हो वो सिर्फ हमारे EC2 इंस्टेंस से आए और कहीं और से ना आ पाए। तो अगर आप लोकल से भी उस डेटाबेस को एक्सेस करने जाओगे तो आप नहीं कर पाओगे, सिर्फ आप EC2 इंस्टेंस से ही एक्सेस हो सकता है। तो हमने पोस्टग्रेस डेटाबेस यूज़ किया है, सो इसके लिए उसका जो डिफ़ॉल्ट पोर्ट नंबर होता है 5432, उस पर हमने इंग्रेस का रूल ऐड कर रखा है। एंड इधर जो सिक्योरिटी ग्रुप्स हम लिखते हैं वो बेसिकली कि किस सिक्योरिटी ग्रुप से हमें एक्सेस एनेबल करना है। तो यहाँ पे हमने EC2 का सिक्योरिटी ग्रुप का ID डाला है, तो फिर जो EC2 का सिक्योरिटी ग्रुप है वहाँ से हम एक्सेस कर सकते हैं इसको, और कहीं से एक्सेस नहीं कर सकते। बाकी नीचे यहाँ पे हमने डेटाबेस का कॉन्फ़िगरेशन लिखा है, तो ये बेसिकली उसका नेम है। एलोकेटेड स्टोरेज 20 GB का स्टोरेज हमने एलोकेट किया है। इंजन इज पोस्टग्रेस, इंस्टेंट क्लास इज db.t3.micro। दिस इज़ अगेन अ स्मॉल डेटाबेस जो फ्री टियर में अवेलेबल है। TF एडमिन हमारा यूज़र नेम है और पासवर्ड उसका पासवर्ड है, और ये तो ठीक है। हाँ, और यहाँ पे हमने सिक्योरिटी ग्रुप स्पेसिफाई किया है जो RDS वाला सिक्योरिटी ग्रुप है। सो ये बेसिकली हमने दो मेन रिसोर्सेज थे हमारे RDS का और EC2 का, एंड उनके दोनों रिस्पेक्टिव सिक्योरिटी ग्रुप्स थे जिससे हम ये कंट्रोल कर रहे हैं कि कौन किससे कम्युनिकेट कर सकता है। ऑल्सो जो मैंने आउटपुट्स की बात की थी कि जैसे अगर मुझे IP एड्रेस चाहिए तो फिर मैं आउटपुट कर सकता हूँ, तो यहाँ पे मैं EC2 इंस्टेंस जो है हमारा उसका मैं पब्लिक IP आउटपुट कर रहा हूँ ताकि मैं उससे कनेक्ट कर सकूँ बाद में। एंड सिमिलरली नीचे जो डेटाबेस है मेरा उसका जो एंड पॉइंट है जिससे हम उससे कम्युनिकेट कर सकते हैं वो भी मैं आउटपुट कर रहा हूँ। सो आई होप यहाँ तक सबको समझ आ गया है, अगर किसी को कुछ अभी डाउट है तो पूछ लो, इसके बाद हम रन करके देखेंगे। कोई डाउट्स नहीं? ठीक है। सो अगर आपने VS कोड में अगर ओपन किया है तो फिर एक टर्मिनल खोल लो नीचे, एंड वहाँ पे आपको ये कमांड लिखनी है Terraform init। अगर किसी को Terraform init पे ये इशू आता है तो फिर एक डॉट लॉग फाइल होगी और एक डॉट Terraform करके फोल्डर होगा, वो डिलीट कर देना। एंड इसके बाद Terraform init रन करेंगे। सो अब ये जो इनिशियलाइजिंग प्रोवाइडर प्लगइन्स है, सो बेसिकली ये हमारे प्रोवाइडर डाउनलोड कर रहा है AWS का, एंड उसने सेटअप कर लिया। सो ये जो Terraform log HCL है और जो डॉट Terraform है इससे वो रिकग्नाइज करता है कि ये Terraform का डायरेक्टरी है। याद तक सबने कर लिया? विंडोज है क्या? Telephone
या तो हो गया ना सबका, किसी को कोई इश्यूज आ रहे थे? Thank you.
सबका टेराफॉर्म मिनट तक हो गया? कोई है जिसका बच्चा है? ठीक है, जिसका हो गया है तो तुम्हें एक चीज़ करना होगा, main.tf में जो सबसे ऊपर हमारा पहला रिसोर्स है, यहाँ पे जो नेम दिख रहा है तुम्हें अलावा से https://tf, सो सबको क्या करना है कि tf के आगे हाइफन लगा के अपना रोल नंबर लिखना है स्मॉल लेटर्स में। ये जो नेम है उसमें tf के आगे हाइफन लगा के अपना रोल नंबर लिख दो स्मॉल लेटर्स में। सिमिलरली इधर जो नीचे AWS इंस्टेंस वाला ब्लॉक है, इसमें जो टैग्स में नेम हमने लिखा है टेराफॉर्म बेसिक्स, उसमें भी आगे अपना रोल नंबर लिख दो, इधर कैपिटल स्मॉल कुछ भी लिख सकते हो, ऊपर वाले में स्मॉल में लिखना था, इधर कैसे भी लिख सकते हो। मेरे को अपने आप से फाइल बनानी थी। हाँ मैम वो समझ गया, तो क्या main.ts में डालना है? जो भी चार इशू दे दो हमारे नेम में वो ले उसका डालो, वही इसका फर्स्ट रो बीच में।
रोल नंबर लिख दिया सबने। सिमिलरली यहाँ पे इस वाले सिक्योरिटी ग्रुप में भी लिखना है, आरडीएस वाला जो था यहाँ पे EC2 के आगे अपना रोल नंबर लिख दो, स्मॉल स्मॉल लेटर्स में हाइफन लगा दो। एंड नीचे जो AWS DB इंस्टेंस है उसमें भी आइडेंटिफायर जो पहला फील्ड है उसमें इंस्टेंस के आगे हाइफन लगा के अपना रोल नंबर लिख दो। बेसिकली चार रिसोर्सेस है, चारों के नेम में तुम्हारा रोल नंबर आना चाहिए। जिस जिसका हो गया हैंड रेस कर दो एक बार, हो गया ना सब। हाँ सो हमने यूनिट कर दिया एंड वी चेंज द नेम, क्योंकि एज एवरीवन इज यूजिंग द सेम AWS अकाउंट तो फिर हम सेम नेम से बार बार रिसोर्सेज क्रिएट नहीं कर सकते, इसलिए मैंने सबका रोल नंबर अपेंड करवा दिया ताकि सबका यूनिक हो जाए। सो टेराफॉर्म यूनिट के बाद अगर तुमको PPT से याद हो तो अगला कमांड मैंने टेराफॉर्म प्लान बोला था, जो बेसिकली हमको एक प्रीव्यू देता है कि क्या क्या चेंजेस क्रिएट होने वाले हैं। तो फिर हम टेराफॉर्म मिनट के बाद टेराफॉर्म प्लान रन करेंगे। तो इफ यू लुक एट दिस आउटपुट, तो यहाँ पे जहाँ पे ग्रीन प्लस लिखा होता है उसका मतलब वो चीज़ ऐड होने वाली है, अगर कहीं पे रेड माइनस आता है तो इसका मतलब वो डिलीट होगा। तो अभी तक हमने कोई वो बनाया नहीं है तो फिर इसलिए सब में प्लस वो आएगा। तो ये पूरा आउटपुट तुम देखोगे तो इसमें पूरा दिया हुआ है कि क्या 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 रिसोर्सेज क्रिएट हो गया एंड किस किस कॉन्फ़िगरेशन के साथ होंगे। प्लान तक हो गया सब, ही नेम तुमने वो फाइल नहीं बनाई क्या terraform.tfr, ये वाली फाइल जिसने ये फाइल क्रिएट नहीं की वो एक बार कर लो। terraform.tfvars और इसमें ये की नेम इक्वल टू AWS टेस्ट लिख दो। Thank you.
और टेराफॉर्म प्लान हो गया सबका, ठीक है। सो अब सबको एक प्रीव्यू मिल गया होगा कि क्या क्या चेंजेस होने वाले हैं। सो अभी हम एक्चुअल में वो चेंजेस अप्लाई करेंगे। सो यू जस्ट हैव टू राइट टेराफॉर्म अप्लाई, फिर तुमको एक प्रॉम्प्ट देगा कि डू यू वांट टू परफॉर्म दिस एक्शंस, तो बस यस लिखना है उधर, यस लिख के एंटर दबा। अब वो एक एक रिसोर्स क्रिएट करेगा आराम से, और तब तक किसी को कोई डाउट्स हो तो पूछ सकते हो। Thank you.
Thank you.
किसी को ये इशू आ रहा है क्या? हाँ, सो एक्चुअली वो एक्सेस कीज पब्लिक रेपो में पोस्ट किया था ना, तो उन्होंने अकाउंट ब्लॉक कर दिया. सो ये अप्लाई तो नहीं होगा, बट आई गेस सबको समझ गया होगा अब तक क्या क्या हुआ है. अगर किसी को कुछ पूछना तो पूछ सकते हो, बाकी तुम बाद में जाके ट्राई कर लेना अपना AWS अकाउंट बना के. अगर कोई समराइज कर सकता है कि टेराफॉर्म है क्या और क्या करता है? एनीवन? कोई तो बोले यार, तू बोल. ठीक है, और कोई बेनिफिट सर? कोई और ट्राई करना चाहे? So this is about me. किसी को कॉन्टैक्ट वगैरह करना होगा तो यू कैन डू इट. ऑल्सो दैट्स मी. Thank you for coming. If you have any questions, so you can stay back. Otherwise, the session has ended.